आज वाला ब्लॉग में बताने वाले हैं कि हमें एक ट्रिप में कितना कमाई होता है। राम राम दोस्तों, बहुत सारा भाई लोग का कमेंट आया कि आप एक ट्रिप में कितना पैसा बचा लेते थे। चलिए आज आपको बताते हैं मुझे इस वाला ट्रिप में कितना पैसा बचने वाला है। सबसे पहले बताओ कि मुझे लोन मिला है तमिलनाडु का, जिस जगह का नाम है पूनमल्ली, जो चेन्नई से थोड़ा पीछे है, जिसका दूरी होने वाला है 300 किलोमीटर। जिस रास्ते से जाएंगे उस रास्ते का नाम है नरसापुर, चित्तूर, बेल्लोर और पूनमल्ली। इसको दूरी तय करने के लिए मुझे मिलता है 120 लीटर डीजल, जो 5 के माइलेज है, लेकिन मेरी गाड़ी देती है 6 का माइलेज, क्योंकि हम थोड़ा धीरे धीरे चलते हैं। ये दूरी तय करने के बाद मैं 20 लीटर डीजल बचा लेता हूँ, लेकिन मुझे एडवांस भी मिलता है जो रास्ते के खर्चे के लिए होता है। और मेरा किलोमीटर 2 रुपये के हिसाब से 600 किलोमीटर के 1200 रुपये मिलता है। और बॉर्डर खर्चा, जिसमें 2 बॉर्डर मुझे पड़ने वाला है, बोले तो कर्नाटका और तमिलनाडु का, जिसमें आंध्रा फ्री रहता है। उसके बाद आ जाता हूँ खाने के लिए भैया, सामान लेने के लिए, जिसमें मुझे 700 रुपये कितना सामान हो जाता है उस पैसे में से ही। सबको बता दो कि भैया